हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। दोस्तों फिर से स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास है सैमसंग का A10s मॉडल। तो इसमें दिक्कत ये आ रही है, इसका जो स्पीकर है बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम कर रहा है, जिसकी वजह से मतलब क्या है कि आवाज़ फट रही है। तो इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं, इसका स्पीकर चेंज कर देते हैं, थोड़े दिन आवाज़ सही आती है, फिर वही दिक्कत आने लग जाती है, या फिर इसकी पीसी भी चेंज कर देते हैं, फिर भी आवाज़ सही नहीं आती है इसकी। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसकी आवाज़ सुना के दिखा देता हूँ, इसकी आवाज़ कैसे आ रही है। अभी मैं कोई गाना प्ले करके आपको सुनाता हूँ। तो अभी मैंने इसकी रिंगटोन निकाली, रिंगटोन की आवाज़ में सुना के दिखाता हूँ एक बार। ये देखो आवाज़ कम कर दी है मैंने, फिर भी इसकी आवाज़ फट रही है। तो ये अभी फुल है, इतनी आवाज़ फट रही है इसकी, इतनी ज़्यादा आवाज़ इसकी फट रही है, जिसकी वजह से क्या है कि मैंने इसका रिंगर भी चेंज किया था, पीसी भी मैंने चेंज करके देखी, जो नॉर्मल सब लोग करते हैं वो मैंने करके इसमें ट्राई कर लिया। तो अब इसकी बारी है इसको नया तरीका लगाने की। तो मैंने क्या किया, कस्टमर ने बोला कि जब से इसका अपडेट आया है, अपडेट के बाद ऐसा हुआ, लेकिन उससे पहले पता नहीं था। तो अभी उसने बोला नया अपडेट आया, इसने अपडेट करते ही ये प्रॉब्लम आई। तो अभी क्या करूँगा, मैं इसकी डाउनग्रेड फाइल से इसको सॉफ्टवेयर करूँगा और उसके बाद फिर इसकी आवाज़ सुना के दिखाता हूँ। आप लोगों को अगर सॉफ्टवेयर करना है, पहले आप लोग ये वीडियो देख लें, उसके बाद आप लोग जो ये वीडियो ऊपर दिख रही है आई बटन में लिंक दिख रहा है, ये वाली वीडियो आप लोग देख लें, जिससे कि क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा सारी चीज़ें किस तरह से आपको सॉफ्टवेयर करना है। तो चलिए मैं इसको सॉफ्टवेयर करके आपको इसकी आवाज़ सुना के दिखाता हूँ। अभी मैंने इसको सॉफ्टवेयर कर दिया है, इसमें डाउनग्रेड फाइल मैंने चढ़ा दिया। तो चलिए इसका मैं जो वॉल्यूम अब सुनाता हूँ आपको, किस तरह से इसका वॉल्यूम आ रहा है, कम्प्लीटली वॉल्यूम आ रहा है नहीं आ रहा, सारी चीज़ें भी आपको इसमें पता चल जाएगी। तो अभी मैंने इसकी रिंगटोन्स निकाल ली है, वॉल्यूम सुना के आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए आवाज़ कितनी क्लियर हो गई है। इसके बाद इसको सॉफ्टवेयर करने के बाद इसकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर हो चुकी है, पहले से बिल्कुल 100 गुना। ये देखिए दोस्तों, इसकी जो आवाज़ है बिल्कुल पहले से काफ़ी क्लियर हो चुकी है, आप लोग सुन सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में दिख रहे बेल आइकन क्लिक करें ताकि हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।